भाई यही बैचलर लाइफ का है, जब मन किया जब हम लोग गाड़ी से निकल जाते हैं। अभी तो हायाबुसा देख रहे हैं, कुछ देर बाद आप देखिएगा जेड10 आ रहने वाला है। और विक्की भाई का तो जलवा ही जलवा है। ओहो, अभी ये गाड़ी दिख रहा है, शाम में दिखेगा दो गाड़ी, समझ रहे हैं, पूरा तहलका मचने वाला है। और एग्जॉस्ट का आपको साउंड सुनाते हैं इसका थोड़ा सा। ये रहा आपका प्यारा सा, ओ हो।